हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं ट्विटर का साउंड टेस्ट। एक ट्विटर है हमारे पाइज़ो का, एक हमारा नियोडिमियम का है, नियोडिमियम मैग्नेट का। इन दोनों का आज हम लोग साउंड टेस्ट करेंगे। देखते हैं कौन सा ट्विटर ज़्यादा अच्छा बज रहा है, तेज़ बज रहा है, किसकी आवाज़ सबसे ज़्यादा साफ़ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे और वीडियो बनाता रहूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप सबने साउंड टेस्ट सुना दोनों ट्विटर का। तो दोनों में से कौन से ट्विटर का आपको साउंड टेस्ट अच्छा लगा, कमेंट करके बताइए। जो ट्विटर अच्छा लगा हो, जिसकी आवाज़ आपको अच्छी लगी हो, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।